फिर पाद दिया, फिर से पाद दिया उसने। अरे सुनो सुनो, इधर कहाँ भागी जा रही हो? हेलो हाय, मुझे भी तो हाथ मिलाओ। क्या मुझसे हाथ नहीं मिलाओगी क्या यार? कैसे हो? बहुत अच्छी हो। अच्छे हो? बहुत अच्छे हो। कुछ ज्यादा ही अच्छी लग रही हो। लग रहा है जमाल गोटा खा लिया है। क्या खा के आई हो, इतनी प्यारी लग रही हो? क्या बोला तू? तो बोलो। क्या बोला हमने, आपको समझ नहीं आया? हाँ? समझ आती है। समझ आती यार, ये तो हम अरे इधर उठो। हेलो भैया चाय कॉफी पापड़ पानी दो। हेलो पानी वानी। अरे सुनो, खाएंगे, चूरन नहीं है ना। कोल्ड ड्रिंक पी लो। चूरन अभी चाहिए, इसके बाद निकालना है। अभी ये पाती बहुत है ना। ये पाती होता है ना, चूरन चाहिए आज। चूरन। हाँ तो बताइए मैडम, क्या खाया था आज? मैडम को बॉयफ्रेंड बोल रहा है हाँ, कि आज दिन में कितने बार पाद मारोगे? कितनी बार किया आज आपने? दिन में कितनी बार पादा है? 100 टाइम। 100 टाइम। माय गॉड, तुमने 100 टाइम पाद मारा? कैसे कैसे पाद मारा? कैसे कैसे? Don't ask me stupid question again. Stupid question. You know what very important for your life? या You know How? how? अगर तुम्हारा पाद रुक जाएगा तो तुम्हें कैसा फील होगा? बताओ कैसा लगेगा? I cannot explain. तो I तुम can explain. बताओ बताओ। कभी तुम रास्ते में हो, ठीक है, कभी ऐसा हुआ तुम्हारे दोस्तों में से किसी ने पाद दिया हो? वो है ना? तो कैसा फील हुआ तुम्हें? कैसा लगता है? अच्छा लगता है? I don't know. I You don't know? It's very bad. It's very bad. Yeah. It's very good. How? It's very bad. Because गैस निकलना बहुत जरूरी है। हाँ, सेहत के लिए लाभदायक लिए। होती है। आप गैस निकालती हो? पाती हो आप? नहीं पाती हो? कभी भी नहीं पाती हो? पाती तो होगी ना। ये हंस क्यों रही है यार? हंस रही है भाई। भाई हम तो पाद के बारे में हाँ। नॉलेज दे रहे हैं कि पाद रोको मत, छोड़ो। हाँ, वर्ल्ड में सबसे पहले कौन आया? पाद आया। हाँ। अमर कौन है? पाद पाद। है। इंसान मर जाएगा, पाद नहीं मरेगा। हाँ, सब लोग आएंगे और पादते रहेंगे, पादते पादते चले जाएंगे, और जब मरते हैं ना तब भी पाद के ही मरते हैं। जिस दिन तुम पादरी होंगे, ठीक है, अचानक से पाद आते आते अगर आपका पाद रुक जाएगा ना, तब आपको फील होगा कि पाद की क्या कीमत क्या होती है। तुम्हारा बॉयफ्रेंड मैसेज कर रहा है क्या? Boyfriend नहीं है, friend. फ्रेंड है। कहाँ रहता है? मुंबई. मुंबई रहता अच्छा, है। वो मुंबई में पाद रहा है, तुम दिल्ली में पाद रही हो? हाँ? इतना ज्यादा? जब वो पादता है तो आपको पता चल जाता है? कैसे? जब आपका दोस्त मुंबई में पादता है तो आपको पता चल जाता है, चलता है कि वो पाद रहा है। और जब एक सुनाना चाहता हूँ, ठीक है? हाँ, ओ पाद दिया देखो भाई ने। हाँ, बहुत तेजी पाद दिया बे। अब इतनी तेज मत पादो भाई, बहुत तेज से बदबू आ गई यार। आया यार, इतनी तेज कौन पादता है यार भाई, बहुत तेज बदबू दे मैं रही तो है नहीं यार। रोक पाऊंगा भाई पाद। देखो अरे पाद मैं तो नहीं रोक पाऊंगा। कैसा लगा अभी जब मैंने पाद मारा तो आपको कैसा फील हो रहा है? खराब. बहुत खराब। हाँ, मुझे भी खराब लगा क्योंकि ये बहुत गंदा पादता है। बहुत गंदा पादा भाई। नहीं, आप लोगों को तो गंदा लग रहा होगा, पर मुझे बहुत अच्छा हाँ, रिलैक्स फील उसको हो रहा है। हाँ उसको अच्छा लगा। अगर मैं पादूंगा तो मुझे गंदा नहीं लगेगा, और बाकी लोगों को ये फिर पाद दी, फिर से पाद दिया उसने। अरे सुनो सुनो, इधर कहाँ भागी जा रही है? अरे अरे पाद तो है। अरे वहाँ पे पाद दिए तुमने, बदबू आ तो गई। वहाँ पे पादा ना, यहाँ पे थोड़ी ना पादा है। हाँ, अब ऐसे बैठना है क्या? भागना है क्या? हाँ, अब भागने की जरूरत है। अब भागने की बारी है। Wait. वेट, भागने दो।
कितने देर तक हगोगी? हाँ थप्पड़ देंगे लोग देख रही हैं। तो लोग देखने थे इसमें पादने में क्या, लोग तो देखते ही हैं, लोग पादते हैं, हगते हैं। मुतते हैं, हाँ सूंघते हैं। हाँ। चलो चलो। कहाँ चलना है? कहाँ चलना है? कहाँ चलना है बताओ? ओयो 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 जाना है? ओए जाने ओयो जाना है भाई, मैं नहीं जाऊंगा, मुझे डर लगता है ओयो जाने में। पाद के सड़ा देगी। हाँ, कमरे में बंद करके इतना पादेगी कि हम लोग बेहोश हो जाएंगे। थप्पड़ भी मारती है। ये थप्पड़ चश्मा है। भाई थप्पड़ मार मार के पदवाएंगी सबको, समझ लो, इतना पदवाएंगी कि पादते पादते दुबले पतले हो एक जाओगे। पादासन सिखाता हूँ, ठीक है? पादासन। देखो पहले पैर ऐसे करो। पादासन। पादासन सिखाता हूँ, देखो सांस लो और नीचे से छोड़ो। अरे सुनो सुनो सुनो, इधर आओ, इधर इधर। कहाँ जा रहे हो आप? अरे सुनो मैडम जी इधर तो आइए। इधर इसके साथ जाना है ना आपको। अरे इधर कहाँ जा रहे हो? अरे इधर इधर। अरे इधर इधर सुनो तो, इधर। मेरे साथ पादोगे या उसके साथ पादोगे, डिसाइड कर लो आप। अबे हगना भी है तुम्हें? ऐसे ऐसे बैठोगी क्या? ऐसे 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 नहीं बैठते, पता है? देखो लोग देख रहे हैं। लोग देख रहे हैं कि ये देखो हाँ, कैसे लड़की कैसे पाद रही है, हग रही है। देखने से क्या? लोग देख रहे हैं। देखने से क्या? देखने से ये होता है कि आप कैसे बैठो, ऐसे नहीं बैठते, ऐसे हगते हैं लोग। ऐसे हगते हैं, धोते हैं। हाँ। आप जैसे आप नहीं बैठे धोते हो। क्या? हाँ। कौन सा हाथ यूज करते, सीधा या उल्टा? अच्छा सुनो, आपके साथ एक प्रैंक वीडियो शूट कर रहे थे हम। प्रैंक। I know, but I don't like. वो प्रैंक सो वो इस कैमरा, वो कैमरा देखो कैमरा सामने, चल रहा देखो है। कैमरा। हाय हाय लोग तो हाय हाय। ऐसे मत बैठो, उठ जाओ। उठ जाओ। ऐसे नहीं बैठते या। ओके सो बाय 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 बाय।